तो गाइस आज मैं इस रास्ते पर एक खतरनाक भालू का 3D डिजाइन बनाने वाला हूँ, क्योंकि मेरे दोस्त ने मुझसे बोला है कि भाई तू आज मेरे लिए एक भालू का डिजाइन बनाकर दिखा। इसलिए मैं अपने भाई के खातिर इस डिजाइन को बना लेता हूँ। तो चलिए मैं इसे जल्दी जल्दी से बना लेता हूँ। तो बस अब यह बनने ही वाला है, लेकिन उससे पहले गाइस अगर आपको कार और माँ में से किसी एक को चुनने का मौका मिले तो आप किसे चुनोगे? माँ को चुनने वाले चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर लें और कार को चुनने वाले कृपया वीडियो से दूर रहें। तो गाइस आखिर में बहुत ज्यादा मेहनत करने के बाद यह चित्र कुछ ऐसा बनकर तैयार हो गया है।